इस कविता का शीर्षक है स्टारी नाइट। वैन गॉग का एक चित्र है, स्टारी नाइट उसी पर है। बदहवास दिन, रातें जल्दी आती हैं, निर्जन घेर लेता है। बदहवास दिन नास्तिक आदमी मज़ारों मंदिरों में सर झुकाकर रोता है, पेड़ पर धागे बांधता है और एकाकी मर जाने के रोमान बुनता रहता है। बदहवास दिन मौसम अपना असर खो देते हैं और कंधों पर ओस गिरती रहती है, पलकों पर सर्दी जम गई है, यह आँख झपकने पर सुखद लगेगी। मौसम अपना असर खो देते हैं और लू में आवारा घूम रही सूखी पत्ती सर के ऊपर से उदास दिशा में बेआवाज़ उड़ जाती है। कोई बात नहीं जो आँखों में सांसों में धूल भर गई है, कोई बात नहीं कि कीचड़ में लिथड़ती पतलून और उसी में बेआवाज़ गिरती यादों का क्या होने वाला है, कब यह बारिश रुकेगी। बदहवास दिन कपड़े अपनी रंगत खो देते हैं, जैसे वो पहले से ही पुराने और धूल भरे थे। कमरा एक अपरिचय ओढ़ लेता है और किताबें होठ सी लेती हैं। बदहवास दिनों की रातें जैसे वैन गॉग का चित्र स्टारी नाइट। इस कविता का शीर्षक है यही था क्या। अछोर आकाश यही था क्या, इतने ही थे सारे नक्षत्र आकाश गंगाएं। इनकी अंतिम धार पर कांपते पलों को गिनते रहने का दिन आ गया क्या। सूर्यास्त की ओर प्रणाम करके पार्क की सीमेंट बेंच से उठकर ये नागरिक कहाँ जाएंगे। मैंने बहुत दिनों से सूर्यास्त नहीं देखा। रात दिन के कोलाहल में उगता अस्त होता है मेरा सूर्य। रात दिन बहती रहती है भीड़। इन बेचैन लोगों को कौन दौड़ा रहा है अलग अलग दिशाओं में। शब्दहीन लोगों का रास्ता रोककर कुशल क्षेम पूछने का दिन आ गया क्या। नदी समुंदर नाप के बैठा हूँ यहाँ, लेकिन यहाँ कोई ऋतु क्यों नहीं आ पाती। नक्षत्रों ने मेरी ओर से पीठ फेर ली है, या यह वास्तव में राख समय है। यहाँ हर चीज़ राख के रंग की। पुतलियों की वर्णांधता के विषय में डॉक्टर का निर्णय सुनने का दिन आ गया क्या। इसका शीर्षक है आवाज़ें। कई बार मुझे महसूस होता है कि जैसे मैं कोई मंजूषा हूँ, पुरानी मंजूषा जिसमें पुराने कागजात, बिना इस्तेमाल के कपड़े और दूसरों के दुख रखे हैं। रात में इसमें से कुछ आवाज़ें आती हैं, जैसे कीड़े कुछ कुतर रहे हों या पुरातन दुख उस आँसें भरते हों। पता नहीं कहाँ गए वो लोग जिनकी बातें घुमड़ती रहती हैं इस पुराने बक्से में। इन कागजात के वारिस कहीं हैं कि नहीं, जिनकी लिखावटें भी अब पढ़ी नहीं जाती। ये कैसे कपड़े हैं जिन्हें ना कोई पहनता है ना कोई फेंकने देता। इस बक्से को खिसकाओ तो ज़मीन, रेत और धातु के रगड़ने की कर्कश आवाज़ आती है। ये कविता है पिता। पिता को घिरना होता है, उनकी आज भी भरपूर आवाज़ को रोकना होता है। उनका उन्माद, उनका दर्द कैसे दिखाया जा सकता है सबको। अब बहुत कम मेहमान उनके बारे में पूछते हैं। कभी घर में बैंड बाजा बजता है, कभी घर में बरसता होता है शोक। पिता पर अंधकार बरसता रहता है। क्या उन तक पहुँचता भी है यह संसार। उन्हें तो मालूम ही होगा ना जलसों और शोक मिलन आयोजनों का सत्व। पिता लगातार बोलते हैं। पिता ऐसे चुप रहते हैं जैसे भाषा ही नहीं जानते। पिता चीखते हैं, उन्होंने दवा ले ली है। वो दवाओं की पहुंच से दूर अपनी नीली पहाड़ी पर विचरते रहते हैं। धूल की जगह।
किसी चीज़ को रखने की जगह बनाते ही धूल की जगह भी बन जाती। शयन कक्ष का पलंग लगाते ही उसके नीचे सोने लगी थी मृत्यु की बिल्ली। हम आदतें थे एक दूसरे की और वस्तुएं थे वस्तुओं के साथ अपने रिश्ते में। कितना भयावह है सोचना कि एक वाक्य अपने सरलतम रूप में भी कभी समझा नहीं जा पाएगा पूर्णता में। हम अजनबी थे अपनी भाषा में, अपने गूंगेपन में रुंधे गले का रूपक यह संसार। कुछ आहटें बाहर की, कुछ यातना के चित्र, ठंड में पहनने के ढेर सारे कपड़े और कई जोड़े जूते हमारे पुरानेपन के गवाह। जहाँ मालूम था कि धूप आने पर क्या फैलाना है, क्या समेट लेना है बारिश में। कोई गीत था तो यही था। इसका शीर्षक है अगर यह हत्या थी। वह इतनी सरल बात थी कहने में कि मुझे भाषा की शर्म थी उसे लिखने में। वह पानी थी अपनी सरलता में और हवा थी अपनी पुकार में, साफ दिली में। उसके रेशे सुलझे हुए थे, होने के कारण भी साफ साफ। अगर दुख थी यह बात तो यह संसार के सबसे सरल आदमी का दुख था। अगर यह भूख थी तो उन लोगों की थी जो मिट्टी के बिस्कुट गढ़ कर दे देते थे अपने बच्चों को और बीच बीच में देख लेते थे आकाश। अगर यह हत्या थी तो यह एक आदिवासी की हत्या थी। शीर्षक है राख। ढेर सारा कुछ भी तो नहीं जला है इन दिनों, न देह न जंगल, फिर कैसी यह राख। हर ओर जागते में भर जाती बोलने के शब्दों में। किताब खोलो तो भीतर पन्ने नहीं राख। एक फुसफुसाहट में गर्क हो जाता चुंबन और ज़ुबान पर लग जाती राख। राख के पर्दे, राख का बिस्तर, हाथ मिलाने से डर लगता दोस्त न दे दे थोड़ी सी राख। बहुत पुरानी घटना हो गई कुएं तालाब का पानी देखना, अब तो उसको ढके हुए है राख। राख की चादर ओढ़ कर घुटने मोड़े मैं सो जाता हूँ घर लौटकर, सपनों पर निशब्द गिरती रहती है राख।